રાજ્યમાં 9 અને 10 જૂને વરસાદની આગાહી. અરબી સમુદ્રમાં સર્જાયેલી સિસ્ટમને કારણે પડશે વરસાદ. દક્ષિણ ગુજરાત અને સૌરાષ્ટ્રમાં પડશે વરસાદ. સુરત, વલસાડ, નવસારી, તાપી અને ડાંગમાં પડશે વરસાદ. ભાવનગર અને અમરેલી જિલ્લામાં વરસાદ પડશે. ગાજવીજ અને ભારે પવન સાથે વરસાદની આગાહી. હાલ દક્ષિણ પૂર્વ અરબી સમુદ્રમાં ડિપ્રેશન સક્રિય. આગામી 12 કલાક પછી વાવાઝોડું સક્રિય બનવાની સંભાવના. માછીમારોને દરિયો ન ખેડવા માટે સૂચના આપવામાં આવી છે. દરિયા કિનારાના બંદરો પર 1 નંબરનું सिग्नल लगावी देवामां आव्युं छे. अगले 5 दिन में पूरी गुजरात स्टेट में बारिश होने का ज़्यादा संभावना नहीं, यानी अगले 3 दिन में गुजरात स्टेट में बारिश होने का ज़्यादा संभावना नहीं है. मोस्टली ड्राई वेदर रहेगा, लेकिन 3 दिन का बाद यानी आज 6 तारीख है, 7, 8, 9, 10 को गुजरात, साउथ गुजरात में, इवन कोस्टल सौराष्ट्र में लाइट टू मॉडरेट रेन थंडरस्टॉर्म एक्टिविटी होने का संभावना है. जैसे डिस्ट्रिक्ट वलसाड, नवसारी, सूरत, इवन भरूच भी हो सकता है 10 तारीख को. एंड सौराष्ट्र में भावनगर, अमरेली, गिर सोमनाथ भी रूल्ड आउट नहीं है. गिर सोमनाथ में भी लाइट टू मॉडरेट रेन का साथ साथ थंडरस्टॉर्म एक्टिविटी 9th और 10th को होने का संभावना है. अभी फिलहाल जो विंड का दिशा भी चेंज हो रहा है और अभी वेस्टर्ली विंड हो रहा है, इवन साउथ वेस्टर्ली विंड हो रहा है, उसके कारण से बारिश, थंडरस्टॉर्म एक्टिविटी हो सकती है. अहमदाबाद में एज ऑफ नाउ मोस्टली ड्राई वेदर रहेगा, रहने का संभावना है, लेकिन मॉइस्चर काफ़ी है. लोकल कन्वेक्टिव एक्टिविटी भी रूल्ड आउट नहीं है. जो साइक्लोन बनने का संभावना है वो मोस्टली ईस्ट सेंट्रल अरेबियन सी एडजॉइनिंग साउथ ईस्ट अरेबियन सी में ही बनने का संभावना है. उसके कारण से फिशरमैन वार्निंग दिया जा रहा है, लेकिन हमारा गुजरात कोस्ट में आज के लिए, नॉर्थ गुजरात कोस्ट के लिए फिशरमैन वार्निंग जारी की गई है. साउथ गुजरात कोस्ट के लिए वार्निंग नहीं है, लेकिन अभी फ़िलहाल कोस्ट का तरफ ज़्यादा खतरा नहीं है. लेकिन फिशरमैन भाइयों को मैसेज दे रही हूँ कि वो लोग डीप सी यानी सेंट्रल अरेबियन सी को जाना मना है. ईस्ट सेंट्रल, वेस्ट सेंट्रल अरेबियन सी को जाना मना है, और जो डीप सी में है फिशरमैन वो कोस्ट का तरफ आ जाए.